Pórtala, pórtala, de lado, de lado, de lado. Yeah.
जी विष्णु भगवान का कौन सा अवतार थे? Yes, the correct answer is A. So now, the Lord Krishna. I'm going to tell you something about Lord Krishna. Lord Krishna, the god of protection, compassion, and tenderness, and the love gave us the utmost importance to the mind and thoughts through the Bhagavad Gita. Bhagavad Gita is an epic scripture. It is said in the Bhagavad Gita that whatever happened, happened for the good. Whatever is happening for the good. And whatever will happen for the good in future. It is also said that we are kept from our goals, not by the obstacles, but by a clear path to the lesser goal. Don't settle for the less. Strive hard for the success. We all have the fear of failure, but Shri Krishna taught us to overcome that. A beautiful example. He said, कि सोचिए कभी एक पक्षी अपनी पहली उड़ान भरने से पहले यह सोचे कि मैं गिर गया, ये मुझे चोट लग गई, इसी भय के कारण मैं प्रारंभ ही ना करे, प्रयास ही ना करे, तो उड़ना कभी सीख ही नहीं पाएगा, कदापि भी नहीं सीख पाएगा। प्रारंभ करना यदि आवश्यक है, यदि भय लगता है, किंतु शुरुआत ही नहीं करोगे तो जीवन में आगे भी नहीं बढ़ोगे। हो सकता है कि प्रारंभ करने के पश्चात आप गिर जाओ, बार बार नीचे गिरो, किंतु निरंतर प्रयास करोगे तो एक न एक दिन यशस्वी अवश्य बनोगे। प्रारंभ करना सबसे अधिक कठिन और इसमें भयभीत मत होइए और जीवन में आगे बढ़िए और एक न एक दिन आप अवश्य सफल होंगे। Now the students of UKG Lotus class are here to perform their dance performance on stage. So everyone please welcome them with a huge round of applause. Thank you.
क्लैपिंग तो सभी जोर से कर दिया करो। नाउ लेट अस गो विद सम स्टोरीज रिलेटेड टू द कृष्णा'स चाइल्डहुड। A story of Krishna, which is I am telling to you, all of you, a story of Krishna and a fruit seller. Krishna's father, Yuvraj, called out to the fruit seller and he went for some mangoes. Krishna had been urging this sibling inside his mother for the half door open from half of the main entrance of the temple where his father was standing. Just the next moment, the fruit seller was standing outside with the two baskets of ripe golden mangoes, which was looking very tasty. He asked her to wait for a moment, went inside. Yashoda was stealing the butter out of the curd. Krishna's attention was captured by the mangoes. The little train helped understand the green could be exchanged. So he ran inside in the story, came out with no green. Carefully holding so that no grain should fall. He rushed to her and asked her for mangoes. While pouring the few grains that his palm could hold into the palm of the body, the fruit seller notices the beautiful black big eyes, the locks of thick black hair falling on his forehead, graced by a peacock feather. The innocence on his face was apple on. She happily took the mango out and put it in the Krishna's hand. Then she picked up the basket of mangoes, notices that the grains turned into gems, rubies and gold. It was a miracle, speechless. But the joy as the lady looked at the little Krishna, he smiled back at her, eating the mangoes, and it was enough for him. For the lady to know that the baby was a divine, it's not a normal baby, it was a divine, it was a power. कृष्ण की है महिमा, कृष्ण का है प्यार, कृष्ण में है श्रद्धा और कृष्ण से ही है ये संपूर्ण संसार। सो नाउ वेलकम द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास फर्स्ट ऑन देयर स्टेज फॉर देयर परफॉर्मेंस। एवरीवन पुट योर हैंड टुगेदर फॉर देम। Thank you.
telling the villagers. आप सभी ये स्टोरी बहुत बार सुनी ही होगी, स्टोरी ऑफ कृष्ण एंड द गोवर्धन पंथर. Each year, the villagers of the Vrindavan would make elaborate offerings to Lord Indra to appease him. बहुत पुरानी बात है कि हर टाइम उस समय जो भी लोग थे वो इंद्र भगवान को खुश रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा उनके लिए मेहनत करते थे और त्यौहार की तरह एक सब कार्यक्रम का आयोजन करते थे. कृष्ण saw this and cautioned the practice, debating that the कर्म of the villagers let in doing their duty towards the farm and cattle. कृष्ण ने इस पर एक क्वेश्चन उठाते हुए कहा कि जो भी ये सब फल मिल रहा है, जो भी सब फल प्राप्त हो रहा है, ये विलेजर्स के लोगों की मेहनत और उनके जो से पशु हैं, उनसे जो सब दूध पाते हैं, मलाई मिल बनाते हैं, उससे जो मिलता है सब उसका फल है, जिसमें इंद्र भगवान का तो कोई काम ही नहीं है. गोवर्धन माउंटेन हैड अ लार्जर रोल टू प्ले इन द लाइफ ऑफ विलेजर्स देन लॉर्ड इंद्र. उन्होंने कहा कि जो गोवर्धन पर्वत है वो हमारी ज़्यादा सहायता करता है. इंद्र एज द गोवर्धन प्रोवाइडेड फूड फॉर द कैटल. गोवर्धन पर्वत है वो खाना पशुओं के लिए आहार सब प्राप्त होता था गोवर्धन पर्वत से. रिलेंटेंटली द विलेजर्स एग्रीड एंड स्टॉप द एनुअल फेस्टिवल. जो एक वार्षिक त्यौहार मनाया जाता था, विलेजर्स ने गाँव के लोगों ने वो मनाना बंद कर दिया. इंद्र इन हिज वैनिटी वाज फ्यूरियस एंड सेंट टू द रेन्स एंड फ्लड्स टू द वृंदावन. जो कृष्ण भगवान जो इंद्र थे वो बहुत ही गुस्से में आ गए सबसे, तो उन्होंने फ्लड और रेन जो सब गाँव था उसमें शुरू कर दिया. बिना बंद किए वह लगातार ये सब करते ही रहे, करते ही रहे. The villagers approached Krishna and asked him to rescue them. जो भी लोग थे गाँव के वो कृष्ण भगवान के पास गए और उनसे प्रार्थना की कि वह उन सबकी रक्षा करें. It was because of him that Indra was angry. उन्होंने कहा कि आप ही की वजह से जो इंद्र हैं वो हमसे अब नाराज हैं. Krishna then picked up the Govardhan Giri hill with little finger on his left hand. कृष्ण भगवान ने अपनी छोटी सी एक उंगली से पूरा का पूरा गोवर्धन पर्वत उठा लिया. Making a giant umbrella under which all the villagers could take the shelter. ऊपर सारा पर्वत उठाया जिसके नीचे पूरा गांव ने बहुत लंबे समय तक शेल्टर लिया, वहां पर ही वो लोग स्थापना करके रहने लगे. फॉर 7 days, 7 दिन के लिए वो लोग गोवर्धन पर्वत के नीचे ही रहे. एंड 7 nights, द रेन डिडंट अबेट. बारिश लगातार चलती रही, बंद नहीं हुई. फाइनली इंद्र रियलाइज्ड हिज मिस्टेक. अंत में आखिर में इंद्र भगवान ने अपनी मिस्टेक अपनी गलती का रियलाइज किया और कृष्ण भगवान से माफ़ी मांगी. और उसके बाद इंद्र भगवान की पूजा की जगह गोवर्धन पर्वत की पूजा हर साल होने लगी. So now please welcome the students of second class on stage for their performance with a huge round of applause. And please enjoy the performance. Thank you.
और धर्म में दो चीजों से मुक्त करवाया और सभी से हिंदू धर्म को स्थापित किया। उनका जन्म बहुत भयानक परिस्थितियों में हुआ था, जैसे कि उन्होंने कारावास में जन्म लिया था, लेकिन उन्होंने सबका निवारण किया, किसी से भी हार नहीं मानी। और अब उनका जन्म हुआ एक अद्भुत में कह सकते हैं, कंस का व्रत, रास लीला आदि, फिर कृष्ण अवतार की जैन शिक्षा, सुदामा से मित्रता, जयवाल का भीष्मा तक, और कहा गया था कि कृष्ण का जन्म अन्याय अधर्म से लोगों की रक्षा के लिए हुआ था। जैसे ही धर्म की हानि बढ़ने लगी, एक नया संघर्ष हुआ महाभारत, जिसके बाद धर्म स्थापना हुई। श्री कृष्ण महाभारत में अर्जुन की अर्जुन के साथ बने। श्री कृष्ण ने युद्ध के दौरान बहुत उपदेश दिए जो अर्जुन ने उनके सारे उपदेश माने। श्री कृष्ण युद्ध में सहायक सिद्ध हुए। यह उपदेश श्रीमद् भागवत गीता में विख्यात है। भगवान कृष्ण ने युद्ध में बिना शस्त्र उठाए परिणाम को संयोजित कर दिया था। उस युद्ध में बहुत हानि हुई, अनेक लोग मारे गए, लेकिन यह एक नया युद्ध लाया, युग परिवर्तन हुआ और धर्म की स्थापना हुई। लोगों का एक दूसरे के प्रति व्यवहार में परिवर्तन आया और वो एक दूसरे से प्रेम की बातें करने लगे। और अब ये सब दृश्य आप सभी को स्टेज पर बच्चों के द्वारा दिखाया जाएगा। कृष्ण का द लास्ट परफॉर्मेंस फॉर टुडे, सो नाउ प्लीज वेलकम द स्टूडेंट ऑन द स्टेज फॉर देयर परफॉर्मेंस विद अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज। उन्होंने बड़ा अपना जहाँ वर्षे देखो यहाँ बड़ा अपना परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस दी है ना, ये तो बंद करने के लिए
Thank you.
बड़े वंडरफुल परफॉर्मेंस श्री कृष्ण के जन्म लेने से अधर्म को मिटाने, धर्म की स्थापना करने और युग परिवर्तन लाने का सारा दृश्य आप सभी को दिखाया गया। Out of all the countries in the world, only India is a country where this much diversity is found, great and vast history is found. यहाँ पर अनेक महापुरुषों ने जन्म लिया, लोगों की रक्षा हेतु अपना कर्तव्य निभाया, संसार को उपदेश दिए और श्री कृष्ण के उपदेशों से तो यह संसार आज भी जीता है। I would like to request Principal Sir to come on stage and share a few words with us all. Please give a round of applause for Principal Sir. ये जो ज्ञान हमारे धर्म ग्रंथ में आउट हो गया ना, इसका मैं क्या